एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं फोनिक साउंड्स ऑफ आई ओ यू, जिनको क्या बोलते हैं फोनिक में। आई को ई, ओ को ओ ही बोलते हैं हम, और यू को अ। तो फर्स्ट है हमारा पी आई जी। इसको कैसे बोलेंगे हम फोनिक में? पे ई गे पिग। वैसे ही एल आई पी लिप को क्या बोलेंगे? ले ई पे लिप। जे ई पे चिप। टे ई पे टिप। से ई पे सिप। बे ई टे बिट। है ई टे हिट। फे ई गे फिट। के ई डे किड। से ई टे सिट। बे ई गे बिग। बे ई ने बिन। पे ई ने पिन। उसी तरह अब हमारे ओटी साउंड है डे ओ जी। डे ओ डे डॉग। रे ओ डे रॉड। फे ओ डे फॉग। मैं ओ पे मॉप। है ओ टे हॉट। ने ओ टे नॉट। पे ओ टे पॉट। ले ओ डे लॉग। के ओ पे टॉप। ले ओ पे लॉप। टे ओ पे टॉप। जे ओ डे जॉग। डे ओ टे डॉट। आपने देखा ये कितना इजी हो गया हमारे लिए। अब नेक्स्ट है हमारे यू की साउंड, जिसको हम फोनिक में क्या बोलते हैं? अ। से एन ए सन। रे एन ए रन। फे एन ए फन। बे एन ए बन। के ए पे कप। पे ए पे पप। के ए टे कट। है ए टे हट। ने ए टे नट। टे ए बे टब। re ebe rub. He ege hut. And je ege jud. Okay, thank you for watching.